शीत दिन आसिले अनेक थंडा काश कफ जनित समस्या भोगी था जो मैंने आस्थमा पेसेंट था शीत दिन बेस क्षतिकारक बोली आमे कहबा। तेबे आपण जदि एही समस्या रे भोगुछंती बा समस्या जनित किछि रोग आपण को होईची तेबे आपण भी चाहिले घरोई प्रणाली रे आपण एहार चिकित्सा करि परिबे एवं एथिरो रिलीफ आपण पाई परिबे। तेबे मु आज आपण को कहबी पांचटी जिंस आपण प्रथमे अदा तेजपत्र गोलमरीच एवं जदि कहबा लुण मिश्री एई पांचटी जिंस को आपण नहीं परिबे आकु भलो भाबे सिजेई देबे जेतेबेले फुटिकी यार रंग लाल पड़ीजिवो सेतेबेले आपण टिके महु पकाई आपण जदि एहाकु प्रतिदिन पियंती ताहले आपण एही समस्या रु मुक्ति पाइबे।